बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसूची नुआ अपडेट। आसंता 24 घंटे अवपातर रूप नेब बंगोपसागर सृष्टि होता लघुचाप। आज वर्षा बेले आसंता काली वर्षार परिमाण बढ़ एपटे लघुचाप बात्या नहीं संभावना रही बेले सेपटे राज्य को बाड़ी बसुची शीत। हाड़भंगा शीतर थरुची सारा ओडिशा। राज्य में आहरी बढ़ शीतर परिमाण। वर्षा पर थरथर थराइब शीत। सेपटे भयंकर कुहुड़ी नहीं हाई अलर्ट। एपटे डराउची बात्या। प्रबल वर्षा नहीं सतर्क चेतावनी। हेलो फ्रेंड्स मु सत्य आपण देखुचंती आजिरो ताजा खबर। तेबे याकु नै संपूर्ण डिटेल्स इन्फॉर्मेशन जानिबा ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करंतु। जदि पछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआई वीडियो देखुचंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करंती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे दक्षिण पूर्व बंगोपसागर रे एवं पार्श्ववर्ती अंचल रे सृष्टि होइतवा लघुचाप शक्तिशाली होबार लगिछि। एही लघुचाप क्षेत्र सहित जड़ित घूर्णिबलय वायुमंडल 7.6 किलोमीटर जाए व्यापी रही। एही लघुचापटी अधिक घनीभूत होई आसंता 24 घंटा मध्य एक अवपातर रूप नेब। तेबे परवर्ती 3 दिन मध्य पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी उत्तर तमिलनाडु पुंडुचेरी और दक्षिण आंध्र प्रदेश उपकूल मुहाइब बोली जना पड़िछे। तेबे यार कौनसी सीधासलख प्रभाव ओडिशा पर न पड़िले भी ओडिशा प्रति विपद रहितवा जना पड़िछे। विशेषकर दक्षिण ओडिशार किछि जिले में प्रबल वर्षा हेबार संभावना रहिछे। तेबे पानीपाग केन्द्रर सूचना अनुसार आसंता काली ठारू राज्य में वर्षार परिमाण बढ़िबो। मुख्यतः मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गजपति गंजाम और कंधमाल आदि जिले में मध्यमरू प्रबल वर्षा हेबो। परदिन दक्षिण ओडिशा रे किछि जिले में प्रबल वर्षा हेबो बोली पानीपाग केन्द्र पक्षरु सूचना दिया जायछे। तेबे राज्य और लघुचाप जोगो राज्य को सामुद्रिक वायु प्रभाव वृद्धि हेबो। याद्वारा राज्य में रातिर तापमात्रा वृद्धि हेबो और शीत टिके कमिबो किंतु कोहला पाग लागि रहिबो। वर्षा परे पुणी बढ़िबो शीत। तेबे आगामी 2 ରୁ 3 दिन जाए रातिर तापमात्रा रे विशेष परिवर्तन संभावना थिबा बेले परवर्ती समय रातिर तापमात्रा 2 डिग्री जाए वृद्धि हेबो बोली पानीपाग केन्द्र सूचना दैछे। तेबे गत 24 घंटे राज्यर सिमिलीगुड़ा रे 7.9 डिग्री एवं शीत रेकर्ड कर जाइथा बेले जी उदयगिरी रे 8.6 डिग्री कोरापुट रे 10.5 डिग्री और फुलबाणी रे 10.5 डिग्री दारिंगबाड़ी रे 1.5 डिग्री और भवानीपाटना रे तापमात्रा 11.8 डिग्री रेकर्ड रही। एथरा बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं आगामी अपडेट जहाँकि नुआ लाटेस्ट अपडेट रिपोर्ट पाई आम चैनल सहित जोड़ी रहतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखा आउ एक नुआ भिडियो रे से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।